हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है, वेरियस एस्पेक्ट ऑफ लाइफ। मैं आपके साथ में आज जिंजर लेमन हनी गले की खिचखिच वाली टैबलेट्स बनाने की एक रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ। मार्केट में अवेलेबल हैं जिंजर लेमन टैबलेट्स गले की खिचखिच के लिए, मगर उसमें कुछ इस तरह की चीज़ें आपको पसंद नहीं आती, बच्चों को पसंद नहीं आती हैं, बच्चा खाना नहीं चाहता है। तो ऐसे में आप अपनी पसंद की, बच्चों के पसंद की उसी क्वांटिटी में इंग्रेडिएंट्स मिला करके एक अच्छी बढ़िया होममेड हनी जिंजर लेमन टैबलेट्स जो हैं वो तैयार कर सकती हैं। मैं आपको बताऊं कि मैं कैसे घर में करती हूँ। इसके लिए जिन चीज़ों की इंग्रेडिएंट्स जो चाहिए, शुगर लिया है मैंने 3/4 कप एंड 1 कप मैंने इसमें पानी ले लिया है। ये लौंग मैंने पहले भूनने के बाद में इसका पाउडर बनाया और 1/2 टीस्पून ये पाउडर है, क्योंकि जितना हमने शुगर और ये लिया है उसमें ये सफिशिएंट है। और ये हमारा अदरक का यानी सौंठ जिसको बोलते हैं, सौंठ का पाउडर है और ये भी 1/2 टीस्पून है, क्योंकि ये भी उसमें तीखापन लाएगा और जिंजर वाला भी तीखापन लेकर के आएगा। तो आप देखिए, यदि आपका जिस तरह की टेस्टी आपको बनानी है, यदि आपको इसकी ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए तो आप वो भी डाल सकती हैं, पर चूंकि मैं बच्चों के हिसाब से बना रही हूँ तो इसमें मैंने थोड़ा कम डाला है। और यदि आपके पास सौंठ पाउडर नहीं है तो परेशान मत होइए, डोंट वरी फ्रेंड्स, आपके पास अदरक ज़रूर घर में होगा। आप अदरक का 1 चम्मच जूस निकाल लीजिए और उस जूस को भी आप इसमें ऐड कर सकती हैं। 1-2 चम्मच जितना भी आप डालना चाहें उसको निकाल करके वो भी आप इसमें डाल सकती हैं। यहाँ 1 पिंच मैंने ब्लैक सॉल्ट लिया है, नमक, और ये 1 टीस्पून मैंने लेमन जूस निकाल लिया, लेमन जूस है। और इसमें से 1 टीस्पून ही मैं हनी लूँगी। कोई भी हनी आप ले सकती हैं, ज़रूरी नहीं कि आप यही हनी लें। आपके घर में जो भी हनी है आप उसमें से 1 टीस्पून इसमें डालिएगा। और ये मैंने आइसिंग शुगर ली है, और आइसिंग शुगर को हम बाद में जब हमारी टैबलेट्स बन जाएंगी तो उसमें हम उसको डालेंगे। अब सबसे पहले हमारा काम है कि हमने जो कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर मैं पहले पानी डालती हूँ और इसमें ही ऐड करूँगी मैं शुगर को ऐड करके देखिए इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और इसमें लौंग का पाउडर और सौंठ, आप अदरक डालना चाह रहे हैं तो अदरक का जूस डाल सकते हैं, और नमक, काला नमक, अच्छी चटपटी स्वादिष्ट आपकी जो है वो ये टैबलेट्स बन जाती हैं। कफ हनी जिंजर टैबलेट्स, गोलियां जिसको बोलते हैं। और ये अब मैं लेमन जूस इसके अंदर डालूँगी और इसी में 1 टीस्पून में हमारा हनी जो है वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। पूरा 1 टीस्पून के करीब डालिएगा। और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब आप इसको टेस्ट कर लीजिएगा कि क्या आपके हिसाब से ठीक है। यदि आपको किसी चीज़ की कमी लग रही है तो आप इसमें वो चीज़ ऐड कर सकती हैं। और अब हम इसको 15 मिनट तक, यानी जब तक एक गाढ़ा पेस्ट ना हो जाए, गाढ़ा पेस्ट, ऐसा पेस्ट कि हम इसको अगर जब गोलियों के रूप में इसको ड्रॉप डाल रहे हैं तो वो उसमें जम जाए। ये देखिए, अब हम इसको 15 मिनट तक, अब 15 मिनट यानी ये तो आपकी क्वांटिटी पर डिपेंड करेगा कि वो आपका 15 मिनट है या 5 मिनट है, जितना आप बना रहे हो उसके हिसाब से ही आपको लेना होगा। और एक गाढ़ा सिरप जो है वो तैयार करेंगे। देखिए, अभी हम इसको पकने देंगे। सी फ्रेंड्स, देखिए
हमारा जो पेस्ट है, जो हमने लिक्विड बनाया था, ये लिक्विड इसमें अब देख ले इस तरह से पकेगा, मगर अभी इसको हमें अच्छा थिक बनाना है ताकि ये जम सके। इस तरह से हम इसको पकाएंगे। और इधर मैंने एक बटर पेपर ले लिया है। ये बटर पेपर लिया और इसको ट्रे में रख लिया। आप चाहे जिस भी बर्तन में रख लीजिएगा, अदरवाइज़ आप स्लैब पर भी रख सकती हैं। और इस पर हम अपनी इस जो हमारा ये जो मिक्सचर होगा, इस मिक्सचर को हम इस पर छोटे छोटे ड्रॉप्स के रूप में जमा देंगे। अभी इसको पकने में वही 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। हाई फ्लेम पर रखिएगा फ्रेंड्स, ताकि जल्दी हो सके। फ्रेंड्स देखिए 15 मिनट हो गए हैं पूरे, और अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिएगा आप, इस तरह की थिक हो गई है। और मैंने 1 ड्रॉप यहाँ इस कटोरी में भी डाल के देखा, तो कटोरी में डालने पर इसको देखिए इस तरह से थिक हो गई है। अब मैं गैस बंद कर दूँगी और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा इसको ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने पर इसको हम जमा देंगे। तो गैस अब बंद कर देते हैं। फ्रेंड्स देखिए ये इस तरह की कंसिस्टेंसी है इसकी, और इसमें से अब हम थोड़ा थोड़ा ले करके और यहाँ ड्रॉप्स डालना शुरू करेंगे। सो फ्रेंड्स लुक, अब हम इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी आइसिंग शुगर डाल देंगे इस तरह से। अब ये हल्की सी गर्म है, तो हम इस पर इस तरह से आइसिंग शुगर को कोट कर देंगे। और फिर इन्हें हम 10 मिनट बाद इन्हें हम इस पेपर से उतार लेंगे। और ये बहुत स्वादिष्ट होती हैं, गले के लिए साफ़ करती हैं और आपके टेस्ट के अनुसार बनती हैं। और घर में इनकी सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं सारी, और आप अपने हिसाब से उसमें डाल सकती हैं। तो फ्रेंड्स आप मेरी इस रेसिपी को जिंजर, हनी, लेमन टैब्स आपकी ये तैयार हैं। झटपट, कुछ नहीं लगता, और आप जब चाहें तब इनको अपने स्वादानुसार बना लीजिएगा। तो फ्रेंड्स इसको हम थोड़ी देर में निकाल लेंगे। हल्की सी इसमें ये शुगर भी हमने इसमें, ये आइसिंग शुगर है जो इसके ऊपर मैंने स्प्रेड की है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से आप भी बनाइएगा। फ्रेंड्स देखिए मैंने ये टैबलेट्स निकाल दी उसमें से, और ये हमारी गोलियां तैयार हैं। अब आप एक बात ध्यान रखिएगा, बटर पेपर अगर नहीं है तो आप बटर पेपर की जगह पॉलीथीन शीट ले लीजिएगा, क्योंकि बटर पेपर में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत इसमें, जैसे इसमें लगा हुआ आ गया तो इस तरह से आ जाता है। तो आप बटर पेपर की जगह अगर पॉलीथीन शीट लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छी होगी। तो देखिए हमारी ये तैयार है चटपटी और हनी जिंजर लेमन टैप्स या गोलियाँ। आप बनाइए और घर में बच्चों को जब भी गला ख़राब हो, खिचखिच हो, आप खाइए, बच्चों को दीजिएगा।
अगर आपको मेरी ये मेथड पसंद आता है, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर माय रेसिपी। थैंक्स अ लॉट।